मेरे प्यारे साथियों, सबको प्यार भरा नमस्कार स्वीकार हो। जैसा कि आज 8 जून 2021 है और आज हमारे सबके परिवार में जो एक छोटा सा बच्चा है, प्यारा सा यश गुप्ता, जिसके अक्सर आर्टिकल आते ही रहते हैं, बहुत अच्छा लिखते हैं, तो उन्होंने अपने मम्मी पापा की मैरिज एनिवर्सरी पर बड़ी प्यारी छोटी सी कविता लिखी। आज उनके मम्मी पापा की शादी की वर्षगांठ है, तो भाई नीलू बिटिया को और राजेश बेटा को हमारी तरफ से शादी की वर्षगांठ की बहुत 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 शुभकामनाएं। यश लिखते हैं, एक दूसरे के साथ बिताए 27 वर्ष, आप दोनों को बधाई देते, मन में हो रहा है हर्ष। शुरू की जिंदगी बनकर अनजाने, धीरे धीरे हो गए जाने पहचाने। माँ और पापा का मिला साथ, माँ और पापा का मिला साथ, थामे रखना एक दूसरे का हाथ। अनूठा है आप दोनों के जीने का अंदाज, खुशी के दामन में छलकता रहे साथ। खुशी और गम का होता रहे आप दोनों सामना, खुशी और गम का करते रहे आप दोनों सामना, पर साकार करते रहे हर एक सपना। मेहमान का स्वागत में करते नहीं कमी, मेहमान का स्वागत करने में करते नहीं कमी, ना आए आप दोनों में कमी। आपकी ज़िंदगी में कोई कर्म खूबसूरत से बनाया अपना आशियाना, फूलों की खुशबू की तरह महकी है बगिया। यूं ही आप दोनों जिंदगी भर साथ रहे, आपकी ज़िंदगी यूं ही जगमगाती रहे। आप दोनों को ऐसा देखकर ऐसा लगता है मानो संग में हो मोर और मोरनी। हैप्पी मैरिज एनिवर्सरी माँ एंड पापा, लव यू अलॉट। तो भाई ये इनका छोटा सा प्रयास था, इन्होंने अपने मन की भावनाओं को व्यक्त किया। बड़ा अच्छा लगता है जब बच्चे अपने माता पिता के लिए, अपने अभिभावकों के लिए कुछ करते हैं। ये उनका प्यार है, सम्मान है, जो कि शब्दों के माध्यम से प्रकट हो रहा है। तो हम भी भाई नीलू के लिए कहना चाहेंगे, जैसे नीलू का फेवरेट सॉन्ग है कि तेरे नाम हमने किया है जीवन अपना सारा सनम, और ये गाना ये अपने हस्बैंड राजेश जी को डेडिकेट कर रही हैं। लेकिन हम इन दोनों के लिए कहना चाहेंगे, बीत जाए संग एक दूसरे के, हंसते हंसते सुहाने ये पल हो, जिंदगी के सुहाने ये पल। बीत जाए संग एक दूसरे के, हंसते हंसते सुहाने ये पल हो, जिंदगी के सुहाने ये पल हो। पता ना चले, हो पता ना चले, संग चलते चलते मिले खुशियाँ रहे दूर गम हो, मिले खुशियाँ रहे दूर गम। आप हंसते हंसते सुहाने ये पल हो, फूलों की खलियों से सजाएंगे, महकाएंगे मिलके बधाई हम गाएंगे। ओ फूलों की कलियों से सजाएंगे, महकाएंगे मिलके बधाई हम गाएंगे, महकाएंगे मिलके बधाई हम गाएंगे, मिलके बधाई हम गाएंगे। आई फिर से सुंदर घड़ी हो मुबारक एनिवर्सरी, हो आई फिर से सुंदर घड़ी हो मुबारक एनिवर्सरी, हो मुबारक एनिवर्सरी। बीत जाए संग एक दूसरे के, हंसते हंसते सुहाने ये पल हो, हंसते हंसते सुहाने ये पल। नीलू को स्वच्छता बड़ी है प्यारी, पौधों की हरे रोज सजाए वो क्यारी, पौधों की हरे रोज सजाए वो क्यारी। ऐसे ही राजेश का मन भी बड़ा प्यारा है, रंगों और कलाओं का शौक भी न्यारा है, रंगों और कलाओं का
शौक बिनारा है, दोनों की जोड़ी बहुत न्यारी है, राम सियासी छाया दिखती प्यारी है, राम सियासी छाया दिखती प्यारी है। हंसती रहो यूं ही सदा, हंसती रहो यूं ही सदा, हंसते रहो मिले खुशियाँ रहे दूर गम, हो मिले खुशियाँ रहे दूर गम, बीत जाए संग एक दूसरे के, हंसते हंसते सुहाने ये पल, हो हंसते हंसते सुहाने ये पल। हो दोनों की आँखों का तारा यश प्यारा, हो दोनों की आँखों का तारा यश प्यारा, शिवानी घर की हीरा कुशा घर का उंजियारा, शिवानी घर की हीरा कुशा घर का उंजियारा। दोनों से ही प्यार संस्कार ऐसा मिला है, प्यार संस्कार ऐसा मिला है। यश कर चरणों में नमन, ओ यश कर चरणों में नमन, मिले खुशियाँ रहे दूर गम, हो मिले खुशियाँ रहे दूर गम, बीत जाए संग एक दूसरे के, हंसते हंसते सुहाने ये पल, हंसते हंसते सुहाने ये पल। नीलू और राजेश सदा तुम मुस्कुराओ, नीलू और राजेश तुम सदा मुस्कुराओ, कुसुम की तरह जीवन सबका महकाओ, कुसुम की तरह जीवन सबका महकाओ। मांगती ये मैं हर पल दुआ, सदा ही रहो संग यूं हमेशा बीत जाए सा तो जन्म। मांगती हूँ मैं हर पल दुआ, सदा ही रहो संग यूं हमेशा बीत जाए सा तो जन्म। हो पता ना चले संग चलते चलते, मिले खुशियाँ रहे दूर गम, बीत जाए संग एक दूसरे के, हंसते हंसते सुहाने ये पल, हंसते हंसते सुहाने ये पल, जिंदगी के सुहाने ये पल। हो पता ना चले संग चलते चलते, मिले खुशियाँ रहे दूर गम, मिले खुशियाँ रहे दूर गम, जिंदगी के सुहाने ये पल, जिंदगी के सुहाने ये पल। तो प्यारी बेटी नीलू और राजेश, मैं आप दोनों के लिए ईश्वर से यही प्रार्थना करती हूँ, जैसे आपने 27 साल प्रेम पूर्वक बिताए, अपने बच्चों को इतने अच्छे संस्कार दिए, इतना प्यार दिया, सम्मान दिया मुझको भी, इसी तरह आप दोनों सातों जन्म साथ निभाते रहे, एक दूसरे के पूरक बनकर रहे, एक दूसरे से बेहद प्यार करते रहे, एक दूसरे का सम्मान करते रहे, और सालों साल आप इसी तरह अपनी शादी की वर्षगांठ मनाते रहे। आपकी कुसुम मम्मी कोई म्यूजिशियन नहीं है, कोई मुझे संगीत का ज्ञान नहीं, ABCD भी नहीं आती, लेकिन बच्चों आप लोग के प्यार में कुछ ना कुछ मुँह से निकल ही जाता है। तो आपको ये गीत कैसा लगा आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के बताना, और हाँ एक बार फिर से आपको शादी की वर्षगांठ की बहुत बहुत शुभकामनाएं। जीवन उपवन रहे सुगंधित, स्नेह सुमन सर्वत्र खिले, राहों में हो नित नई सफलताएं, नई नई खुशियां रोज मिले। नीलू और राजेश प्रेम सूत्र में बंधे रहें, आज परिणय दिवस किस बेला में, इस शादी की वर्षगांठ की बेला में। कुसुम मिश्रा प्रभु से प्रार्थना यही करे, कुसुम मिश्रा प्रभु से यही प्रार्थना यही करे। तो आप दोनों को शादी की वर्षगांठ की बहुत बहुत शुभकामनाएं, और इन्हीं शब्दों के साथ मैं
अपनी वाणी को विराम देती हूँ। सबको टाटा बाय बाय।